हाय गाइस, गुड इवनिंग ऑल ऑफ यू। आज हम इस वीडियो में एक अपडेट लेकर के आए हैं। ये अपडेट उन लोगों के लिए जिन्होंने यूपीपीसीआर में लेखा लेखक का फॉर्म भरा था और उनका एग्ज़ाम भी हो गया था। उसके बाद उनका जो एक टाइपिंग टेस्ट था वो कंप्लीट हो गया था। उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का एक लिस्ट जारी हो गया है और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 19 अप्रैल 2022 से है। और आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा वो ईटीआई में होगा, लखनऊ। तो उस लिस्ट को भी आपको दिखा देते हैं, और या आप उस लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या आप ऑफिशियल वेबसाइट से उसे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, विद्युत सेवा आयोग ने ये लिस्ट जारी की है आपकी, और इसमें आप देख पा रहे होंगे 27/9/2021 को संपन्न ऑनलाइन सीबीटी परीक्षा, दिनांक 12/3/22 को संपन्न दक्षता परीक्षा टाइपिंग टेस्ट जो हुआ था आपका, के आधार पर जो अहर पाए गए हैं अभ्यर्थी, उन अभिलेखों की जांच इस शॉर्ट लिस्ट एक सूची जारी की उन्होंने, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। और इनका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है विद्युत प्रशिक्षण संस्थान सरोजिनी नगर लखनऊ हुआ। अब यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा 19 अप्रैल 2022 को होगा और 9:15 से शुरू हो जाएगा। तो आपको मेरी एक राय है कि आप एक दिन पहले, जो दूर के कैंडिडेट हैं वो एक दिन पहले निकलेंगे और वहाँ जो है आप 8 बजे तक पहुँच जाइए, क्योंकि आपका 9:15 पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू हो जाएगा, लेकिन आप समय से पहुँच जाएंगे तो बढ़िया रहेगा। तो ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे इसमें बैच वाइज दिया गया है। 9:15 पर इन लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा जिनका ये रोल नंबर दे रखा है। इसके बाद यहाँ जो सेकंड बैच है आपका वो 11 बजे से है। इन लोगों का जो इसके बाद जो रोल नंबर नीचे दिए गए हैं, इनका 11 बजे से डीबी होगा। इनमें आप अपना नाम चेक कर सकते हैं रोल नंबर के माध्यम से। और उन्होंने साफ साफ कहा है, अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जाँच उपरोक्त निर्धारित तिथि एवं समय पर अनुक्रमांकवार विद्युत प्रशिक्षण संस्थान सरोजिनी नगर लखनऊ, यानी वहाँ होगी। और आपका रोल नंबर जैसे शुरू है सबसे पहले जो होगा डीबी मान लीजिए इनका होगा, इसके बाद क्रम से चलते चले जाएंगे। ये पैनल है आपका, देखिए एक पैनल है, ये दूसरा पैनल है, ये तीसरा, चौथा, पाँचवा, यानी 5वां आपके सीनियर अधिकारी कोई बैठे होंगे जो आपके डॉक्यूमेंटों को देखेंगे। 5 आपके वो लगी होंगी 5 काउंटर, जहाँ पे आप अपने चेक कराएंगे डीवीडी में बारी बारी से। और ये जो पैनल है इसमें ये अभ्यर्थी आएंगे, इनका क्रम से चलता रहेगा, और इनके नीचे ये अभ्यर्थी आएंगे। तो इस तरह से आपका डीबी होगा। और जो लेट हो जाएगा तो उसे बाद में फिर वो कराएं न कराएं, उनकी वो समस्या है। वैसे करा देंगे जहाँ तक वहाँ तक, लेकिन फिर भी आप उनको मौका न दें कुछ कहने का। आप समय से वहाँ उपस्थित होइए अपने डीबी के लिए। ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक अवश्य करें, शेयर अधिक से अधिक कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।